एक दिन बारिश हो रही थी। एक बच्चा खिड़की के पास खड़ा होकर बाहर देख रहा था। उसने सोचा, इतनी सारी बारिश की बूंदें आसमान से गिरती हैं, पर सभी गोल ही क्यों होती हैं? आइए इसके पीछे का विज्ञान देखते हैं। जब पानी की छोटी बूंदें बनती हैं, तो उनके अंदर पानी के मॉलिक्यूल्स अर्थात कण एक दूसरे को खींचते हैं। इसे कहते हैं सरफेस टेंशन अर्थात सतही तनाव। यह बल पानी को सबसे छोटे क्षेत्र में सिमटने के लिए मजबूर करता है और किसी भी द्रव के लिए सबसे छोटा आकार होता है स्फीयर अर्थात गोल आकार। मतलब हर बूंद गोल होती है क्योंकि प्रकृति उसे परिपूर्ण बनाना चाहती है। हर बूंद हमें याद दिलाती है कि प्रकृति हर चीज को संतुलित और सुंदर बनाना जानती है। इसी तरह की विज्ञान संबंधी बातों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।